SIC is a registered political party, and every independent member of parliament and the provincial assemblies has a right to join it. None of them claim to have joined SIC because of any misunderstanding of any judgment. ECP had no authority to declare validly nominated candidates of a political party to be independent candidates. ECP should recalculate and reallocate the reserve seat amongst the political parties, including the PTI, as provided by Article 51(6)(d) and (e) of the Constitution. PTI مخصوص نشستوں کی اہل قرار سپریم کورٹ کے 8 ججز نے پشاور ہائی کورٹ کا مخصوص نشستیں دیگر جماعتوں کو دینے کا فیصلہ الدم قرار دے دیا. جسٹس منصور علی شاہ نے فیصلہ سناتے ہوئے کہا, پاکستان تحریک انصاف ایک سیاسی جماعت تھی اور ہے. پی ٹی آئی امیدوار کو کسی دوسری جماعت یا آزاد امیدوار کے طور پر نہیں دیکھا جا سکتا. الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ کے فیصلے کی غلط تشریح کی. انتخابی نشان سے محروم رکھ کر کسی پارٹی کو انتخابی عمل سے محروم نہیں کیا جا سکتا. پی ٹی آئی مخصوص نشستوں کی حقدار ہے. آزاد امیدوار 15 روز میں واضح کریں کس جماعت سے الیکشن میں حصہ لیا. پی ٹی آئی میں شامل ہونے کے بعد ارکان کی تعداد کے تناسب سے مخصوص نشستیں دی جائیں. پی ٹی آئی 15 روز میں مخصوص نشستوں کے ارکان کی لسٹیں جمع کرائے. فیصلے کا اطلاق قومی اور تمام صوبائی اسمبلیوں پر ہوگا. الیکشن کمیشن مخصوص نشستوں کی فہرست دوبارہ مرتب کرے. 17 صفحات پر مشتمل حکم نامہ بھی جاری. فوری پی ٹی آئی ارکان نہ قرار پانے والے 39 افراد کے نام بھی شامل. مستقبل کے چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس منصور علی شاہ سمیت سپریم کورٹ کے 8 ججز کا پی ٹی آئی کے حق میں فیصلہ. جسٹس عطر من اللہ, جسٹس شاہد وحید, جسٹس منیب اختر, جسٹس محمد علی مظہر نے مخصوص نشستیں پی ٹی آئی کا حق قرار دیا. جسٹس عائشہ ملک, جسٹس حسن اظہر رضوی اور جسٹس عرفان سعادت نے بھی پی ٹی آئی کے حق میں فیصلہ دیا. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ, جسٹس جمال مندوخیل, جسٹس نعیم اختر افغان اور جسٹس امین الدین خان کا اکثریتی فیصلے سے اختلاف. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے الیکشن کمیشن کا فیصلہ برقرار رکھتے ہوئے اختلافی نوٹ میں کہا, سپریم کورٹ آئین میں مصنوعی الفاظ کا اضافہ نہیں کر سکتی. آئین کی تشریح کے ذریعے نئے الفاظ کا اضافہ کرنا آئین پاکستان کو دوبارہ تحریر کرنے کے مترادف ہے. الیکشن کمیشن نے اپنی ذمہ داری پوری نہیں کی. الیکشن کمیشن مخصوص نشستوں کی تقسیم دوبارہ کرے. جسٹس امین الدین خان اور جسٹس نعیم افغان نے بھی اختلافی نوٹ دیا. To the National Assembly or the Provincial Assembly who in his nomination paper has declared on oath to belong to PTI and duly submitted a certificate of the same political party confirming that he she is the nominated candidate of PTI for the respective constituency shall remain so. And this consistent position maintained by a returned candidate throughout the electoral process should be legally recognized by the Election Commission of Pakistan. جسٹس شاہجہ آفریدی نے الگ سے مختصر فیصلہ تحریر کیا. اپنے اختلافی نوٹ میں جسٹس یحییٰ آفریدی نے کہا, ایسے امیدوار جنہوں نے پی ٹی آئی کا امیدوار ہونے کے سرٹیفکیٹ دیے انہیں پی ٹی آئی کا امیدوار قرار دیا جائے. پی ٹی آئی کو اسی تناسب سے مخصوص نشستیں دی جائیں. وہ امیدوار جنہوں نے دوسری پارٹیز جوائن کیں انہوں نے ووٹرز کو دھوکہ دیا. اختلافی نوٹ میں الیکشن کمیشن کو صوبوں اور قومی اسمبلی کی مخصوص نشستوں کا دوبارہ جائزہ لینے کا بھی حکم. کمیشن کے سارے اقدامات بدنیتی پہ منحصر تھے. ہمیں سپریم کورٹ کے ڈیسیجن کے بعد الیکشن کمیشن سے مطالبہ کرتے ہیں, توقع کرتے ہیں کہ اس مرتبہ انشاءاللہ 3 دن کے اندر اندر ہمارا نوٹیفیکیشن ہوگا. جتنے ریزرو سیٹیں ہیں وہ ریزرو سیٹیں پاکستان تحریک انصاف کو الاٹ ہوگی. آپ کے چیف الیکشن کمشنر اور اس کے 4 کمشنرز ان کو فیل فور مستعفی ہونا چاہیے. جو شخص یا شخصیات آئین کی غلط انٹرپریٹیشن کرتے ہیں اپنے ذاتی مفادات کے لیے اس کے اوپر میری نظر میں آرٹیکل 6 لگنا چاہیے.
पीटीआई ने सुप्रीम कोर्ट का फैसला तारीखी करार दे दिया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर और चारों सूबाई कमिश्नर्स ने मुस्ताफी होने का मुतालबा कर दिया। चेयरमैन बैरिस्टर गौहर ने इलेक्शन कमीशन से फैसले पर फौरी अमल दरामद का मुतालबा करते हुए कहा, आइन में अपनी मर्जी की तरमीम का रास्ता रोक दिया गया। अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने कहा, सुप्रीम कोर्ट के फैसले से इलेक्शन कमीशन का तासुब वाज़ेह हो गया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर और चारों सूबाई इलेक्शन कमिश्नर्स फौरी मुस्ताफी हों। शिबली फराज का फार्म 47 के जरिए छीनी गई सीटें भी वापस करने का मुतालबा। सलमान अकरम राजा बोले, आज का फैसला कामयाबी की जाने पहला कदम है। आज हमने कानूनी जंग जीती, सियासी जंग जीतना भी बाकी है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सरदार अली अमीन गंजापुर का सुप्रीम कोर्ट के फैसले का खैर मकदम, कहा मखसूस नशस्तें हमारा हक था, आज हमें हमारा हक मिल गया। शॉर्ट ऑर्डर की हद तक ये बात समझ आई है कि रिलीफ मांगने तो आई थी सुन्नी इतिहाद काउंसिल और उसको सपोर्ट किया। दूसरी पटिशन जो कमल शोज़ब साहिबा की थी, पीटीआई तो फरीक नहीं था मुकदमे ने और ना ही पीटीआई ने ये सीट्स क्लेम की। मुस्लिम लीग नून ने सुप्रीम कोर्ट का फैसला मुबहिम और अफसोसनाक करार दे दिया। वफाकी वजीर कानून आजम नजीर तारड़ ने कहा, पीटीआई को वो रिलीफ दिया गया जो उन्होंने मांगा ही नहीं था। कानून की तशरीह करने की बजाय नए सिरे से लिख दिया गया। सुप्रीम कोर्ट के फैसले से हुकूमत को कोई खतरा नहीं। वजीर आजम के मुशीर राना सनाउल्लाह बोले, आज बिन मांगे इंसाफ दिया गया। ऐसे फैसले मुल्क और कौम के मफाद में नहीं होते। आइन में तरमीम की इजाजत देने वाले फैसले को कौम ने बरसों भुगता। वजीर इत्तला पंजाब अजमा बुखारी ने अपने बयान में कहा, मुबारक हो, जाती पसंद, बचपन की मोहब्बत और क्रश जीत गया, लाडले की जीत हो। सारा मुल्क इन दहशत गर्दों की डिक्टेशन और फसाद के हवाले कर दो। के सुन्नी तहरीक का था रिलीफ, तहरीक फसाद को मिल गया। फैसला अगर देखूं तो मुझे ये डिसीजन एक कंफ्यूज्ड डिसीजन है, मुबाहम से भरा हुआ डिसीजन है। तो मैं समझता हूं इस मुल्क में लाडला इज्म आज दिन तक प्रिवेल कर रहा है। पीपल्स पार्टी ने सुप्रीम कोर्ट का फैसला मुबहम करार दे दिया। सीनियर वजीर सिंध शर्जील मेमन ने कहा, अदालती फैसले ने कन्फ्यूजन पैदा कर दी है, ऐसा लगता है लाडलाइज्म अब भी बरकरार है। फैसले से गुट्टू सीयू की झलक नजर आती है। पासदारी लाडलों की नहीं कानून की होनी चाहिए। माजी में अदालतों ने झूठे शख्स को सादिक और अमीन के खिताब से नवाजा। लाडे का घर रेगुलराइज किया गया। साकिब निसार ने कुर्सी पर बैठकर जुल्म मचाया। जो लोग असेंबली में बैठते हैं उन्हें मालूम है कानून क्या है। पीपल्स पार्टी की कानूनी टीम फैसले का जायजा लेगी। एमकेएम पाकिस्तान ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले को अदालती तारीख का स्याह तरीन फैसला करार दे दिया। मुत्तहदा रहनुमा मुस्तफ़ा कमाल ने न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में कहा, आज वो फैसला दिया गया जो मांगा ही नहीं गया। फैसले में आइन और कानून नजर नहीं आता। जमहूरियत को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचा। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने मखसूस नशस्तों की फहरिस्त बाद में जमा कराई। अमीर जमात इस्लामी का सुप्रीम कोर्ट के फैसले का खैर मकदम। एक्स पर अपने बयान में हाफिज नईमुर रहमान ने कहा, इलेक्शन कमीशन को इस्तीफा देकर घर चले जाना चाहिए। फैसले से कुछ जमातों की दो रंगी भी आया हो गई। ये मामला यहीं ख़त्म नहीं होना चाहिए। अब जुडिशल कमीशन बनाकर फार्म 45 की बुनियाद पर कौमी और सूबाई असम्बली की नशस्तें भी हकदारों को वापस मिलनी चाहिए। पीटीआई के कौमी असम्बली में सिंगल लार्जेस्ट पार्टी बनने के इम्कान रोशन। तहरीक इंसाफ को कौमी असम्बली की 22 और सूबाई असम्बलियों की 55 मखसूस सीटें मिलने की राह हमवार हो गई। कौमी असम्बली में खातीन और अकलियतों की मखसूस नशस्तें मिलने के बाद पीटीआई अरकान की तादाद 116 तक पहुंचने का इम्कान। पंजाब असम्बली में पीटीआई को मजीद 27 नशस्तें मिलने की तवक्को। पीटीआई को खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में 25 और सिंध असम्बली में 3 नशस्तें भी मिलेंगी। हुक्मरान इत्तेहाद कौमी असम्बली में 2/3 अक्सरियत से महरूम। कौमी असम्बली में 22 और सूबाई असम्बलियों में 55 सीटों का खसारा। मुस्लिम लीग नून कौमी असम्बली की 14, पंजाब असम्बली की 23 और खैबर पख्तूनख्वा में 60 सीटों से महरूम हुई। पीपल्स पार्टी को कौमी असम्बली में 5, खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में 7
पंजाब असम्बली में दो और सिंध असम्बली में दो सीटों का खसारा है। JUIFA की कौमी असम्बली में तीन, खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में 10 सीटें कम हो गईं। पंजाब असम्बली में PML और इस्तेहकाम पाकिस्तान, जबकि खैबर पख्तूनख्वा में ANP और सिंध असम्बली में MQM की एक एक मखसूस नशस्त कम हो गई। दौरान इद्दत निकाह केस में सजा के खिलाफ अपीलों पर समाअत हतमी मरहले में दाखिल। दौरान समाअत जज अफजल मजोका ने रिमार्क्स दिए। फिका हनफी के मुताबिक तलाक हो गई तो इद्दत का केस बनता ही नहीं। खावर मानिका के वकील से इस्तफसार किया, आप लोग तलाक को तो मानते हैं? खावर मानिका के वकील ने बानी पीटीआई के वकला की जानिब से दिए गए अदालती फैसलों पर एतराज कर दिया। जज अफजल मजोका ने कहा, आपके दलाइल कल भी सुन लूंगा, पूरा पूरा मौका दूंगा, समाअत कल तक मुलतवी। खुफिया एजेंसी को फोन चेक करने की इजाजत देने के खिलाफ दरखास्त पर लाहौर हाईकोर्ट में समाअत। जस्टिस फारूक हैदर ने लार्जर बेंच की तश्कील के लिए दरखास्त चीफ जस्टिस को भिजवा दी। अदालत की जानिब से कहा गया, दरखास्त में अहम कानूनी नुकात उठाए गए हैं, ऐसे केस की समाअत के लिए लार्जर बेंच बनाया जाए। मुल्क भर में फ्लोर मिल्स की हड़ताल का आज दूसरा दिन। कराची से खैबर तक आटे की सप्लाई मुअत्तल। मार्केट्स में आटे के बहरान का खदशा पैदा हो गया। फ्लोर मिल्स मालिकान का मुतालिबात तस्लीम होने तक हड़ताल जारी रखने का ऐलान। दुकानदारों का कहना है उनके पास सिर्फ एक दिन का स्टॉक है, हड़ताल जारी रही तो बहरान संगीन हो सकता है। उधर खैबर पख्तूनख्वा में आटा डीलर्स ने भी हड़ताल कर दी। आटे की सप्लाई बंद होने से नान भाइयों के पास भी आटे की कमी पैदा हो गई। तनूर बंद होने का खदशा। फ्लोर मिल्स मालिकान ने विधहोल्डिंग टैक्स और बिजली के बिलों में इजाफे के खिलाफ हड़ताल कर रखी है। अज़रबैजान के सदर का दौरा पाकिस्तान मुकम्मल, वापस रवाना। रवानगी से पहले सदर आसिफ अली जरदारी से अज़रबैजान के सदर इल्हाम अलियेव की ऐवान सदर में मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के शोबों में तआवुन बढ़ाने के अज़्म का अदा। सदर मुमलिकत के जहराने में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, वफाकी वज़रा, अरकान पार्लियामेंट और सफारतकारों की शिरकत। सदर इल्हाम अलियेव ने नेशनल एरोस्पेस साइंस एंड टेक्नोलॉजी पार्क का दौरा भी किया।